साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर कवि CL दीवाना फिर आपका यूट्यूब में फिर से स्वागत वंदन अभिनंदन कहते हैं। तो दोस्तों आइए इसी खुशी में एक कविता सुनते हैं। श्री दीवाना साहित्य कला नवयुवक मंडल समिति आपका फिर से ताहे दिल से स्वागत वंदन अभिनंदन करता है। दोस्तों आइए इसी खुशी में अपने मनीषी कवियों का भी मैं ताहे दिल से स्वागत वंदन अभिनंदन करता हूँ। तो आइए दोस्तों आइए सुनते हैं कविता जिसका शीर्षक है बादल गरजने लगते हैं गगन। यारो वो क्या जाने आजकल ये दर्द मोहब्बत क्या होती है। यारो वो क्या जाने आजकल ये दर्द मोहब्बत क्या होती है, जब दिल फपक फकक कर रोता है। यारो वो क्या जाने आजकल ये दर्द दिल मोहब्बत क्या होती है, जब दिल फपक फकक कर रोता है पत्थर भी मोम सा हो जाता है। जब दिल फपक फकक कर रोता है पत्थर भी मोम सा हो जाता है। समा जल कर परवाना हो जाती है, समा जल कर परवाना हो जाती है। दर्पण टूट कर बिखर जाता है, समा जल कर परवाना हो जाती है। दर्पण टूट कर बिखर जाता है। बादल गरजने लगते हैं गगन में, बादल गरजने लगते हैं गगन में। बिजली चमक कर बरसात कर देती है ज़मीं पे, बिजली चमक कर बरसात कर देती है ज़मीं पे। मंदिर की घंटियाँ बिना बजाए बजती रहती हैं मंदिर में, मंदिर की घंटियाँ बिना बजाए बजती रहती हैं मंदिर के द्वार पे। पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है, पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। जो वो सच्चा प्यार देखते हैं, जब वो सच्चा प्यार देखते हैं पट का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। फूलों की असीम वर्षा होती है, वरमाला गले में अपने आप आ जाती है। फूलों की असीम वर्षा होती है, वरमाला गले में अपने आप आ जाती है। वरमाला अपने आप गले में आ जाती है। क्योंकि सच्ची मोहब्बत पर भगवान खुश होकर आशीष देते हैं, क्योंकि सच्ची मोहब्बत पर भगवान भी खुश होकर आशीष देते हैं। कहता है डॉक्टर CL दीवाना, कहता है डॉक्टर CL दीवाना। ऐसी सच्ची मोहब्बत को मेरा नमन है, ऐसी सच्ची मोहब्बत को मेरा नमन है, ऐसी सच्ची मोहब्बत को मेरा नमन है। आइए इसी खुशी में एक और कविता सुनते हैं जिसका शीर्षक है कल कल करके बहता रहता है। ये मधुमास का महीना बड़ा प्यारा प्यारा न्यारा सा होता है। ये मधुमास का महीना भी बड़ा प्यारा प्यारा न्यारा सा होता है। खुशनुमा है मौसम, खुशनुमा है मौसम यहाँ पर चारों तरफ हरियाली है। खुशनुमा है मौसम यहाँ पे चारों तरफ हरियाली है। बाग बगीचों में बहार ही बहार है, बाग बगीचों में बहार ही बहार है। नदी तालाबों पोखर में पानी ही पानी कल करके बहता रहता है। नदी तालाब पोखर में पानी भी कल कल करके बहता रहता है। बसंती बयार की शीतल बेला, बसंती बयार की शीतल बेला यारो बड़ी सुहानी सी होती है। बसंती बयार की शीतल बेला यारो बड़ी सुहानी सी होती है। गर्म के मौसम में ठंड का एहसास दिलाती है, गर्म के मौसम में ठंड का एहसास दिलाती है। जब तन बदन को मिलता है सुकून, जब तन बदन को मिलता है सुकून, दिल दरिया मन समुंदर हो जाता है। जब तन बदन को मिलता है सुकून, दिल दरिया मन समुंदर हो जाता है। कहता है डॉक्टर CL दीवाना, कहता है डॉक्टर CL दीवाना। कुल्लू मनाली का क्या है कहना, कुल्लू मनाली का क्या है कहना। बहते पसीने में शीतलता लाता है, बहते पसीने में शीतलता लाता है। तन बदन में आनंद लाता है, बहते पसीने में शीतलता लाता है। तन बदन में आनंद लाता है, तन बदन में आनंद लाता है, तन बदन में आनंद लाता है। साथियों आइए इसी खुशी में एक और कविता सुनते हैं जिसका शीर्षक है व्यर्थ पानी बहाना बंद करे। यारो जल ही जीवन है उसका गहरा संकट मंडरा रहा है। यारो जल ही जीवन है उसका गहरा संकट मंडरा रहा है। नदियों का जल स्तर आजकल नीचे आ रहा है, नदियों का जल स्तर आजकल नीचे आ रहा है। पेड़ पौधे भी हरियाली में थे आजकल सूख रहे हैं पेड़ों में, पेड़ पौधे भी हरियाली में थे आजकल सूख रहे हैं पेड़ों में। जल संरक्षण दिवस मनाया गया, आओ हम जल संरक्षण करें। जल संरक्षण दिवस मनाया गया, आओ हम भी जल संरक्षण करें। व्यर्थ पानी बहाना बंद करें,
व्यर्थ पानी बहाना बंद करे। जहाँ देखे टूटी फूटी पाइप को उसे तत्काल बनवाए स्थान में। जहाँ देखे टूटी फूटी पाइप को उसे तत्काल बनवाए स्थान में। व्यर्थ पानी बहने ना पाए सड़क नाली के गलियों में। व्यर्थ पानी बहने ना पाए सड़क नाली के गलियों में, क्योंकि नदियों का जलस्तर आजकल कम हो रहा है। क्योंकि नदियों का जलस्तर आजकल कम हो रहा है, हमको इसकी सुरक्षा व्यवस्था करना होगा। हमको इसकी सुरक्षा व्यवस्था करना होगा। पशु पक्षियों को भी पानी संरक्षण करना होगा। पशु पक्षियों को भी पानी संरक्षण करना होगा। वो भी हमारे देश की धरोहर है। वो भी हमारे देश की धरोहर है। उनको भी दाना पानी का इंतज़ाम करना होगा। उनको भी दाना पानी का इंतज़ाम करना होगा। कहता है डॉक्टर CL दीवाना। कहता है डॉक्टर CL दीवाना। यारो जल ही जीवन है, उसका संरक्षण करना हमारा फर्ज है। यारो जल ही जीवन है, उसका संरक्षण करना हमारा फर्ज है, हमारा फर्ज है।